السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين. ہر قسم کی تعریف حمد اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ساری کائنات کا ایک و تنہا خالق مالک مربی ہے. درود و سلام ہو انبیاء اکرام پر جنہیں انس اور جن کی رشد ہدایت کے لیے مبعوث فرمایا گیا، خصوصاً نبی مکرم رحمت للعالمین امام الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. اس مختصر سے درود و سلام کے بعد معزز سامعین اکرام، اللہ رب العزت کا بے انتہا احسان و شکر ہے کہ اس نے اپنے کلام کو سیکھنے کے لیے اور یہ عظیم عبادت کے لیے کہ ہم اس کی وحی کا علم حاصل کریں، اس علم کو سیکھنے کے لیے ہمیں یہاں پر جمع کیا. یہ اللہ رب العزت کا بے انتہا احسان ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت اپنے فضل و کرم سے ہمیں اس پر ایمان دے، عمل کرنے کی توفیق اخلاص کے ساتھ عطا فرما، آمین یا رب العالمین. سورہ ہجر کی آیت نمبر 6 سے انشاءاللہ تعالی آج کلاس رہے گی. اس میں بتایا گیا کہ انبیاء جب دعوت دیا کرتے تھے تو دو قسم کے لوگ ہوا کرتے ہیں، ایک وہ لوگ جو ایمان لے آتے ہیں اور ایک وہ لوگ جو انکار کرتے ہیں. انکار کرنے کی دو شکل ہے، ایک شکل ظاہری طور پر سامنے آ کر کے انکار کر دینا، اور دوسری شکل یہ کہ شک کی نظر سے دیکھنا، شک کرنا، یقین نہ رکھنا پوری طرح، اور پھر عملی طور پر انکار کرنا، جو منافق ہوا کرتے ہیں اور کافر صاف طور پر انکار کر دیتے ہیں. تو یہاں پہ انکار کرنے والوں کے بارے میں ذکر کیا جا رہا ہے، اور ہمیں یہ بھی ذہن میں ہونا چاہیے کہ یہ سورہ یوسف جو ہے سورہ یوسف کے بعد نازل ہوئی، یعنی سورہ ہجر مکی سورت ہے اور سورہ یوسف کے بعد نازل ہوئی، یعنی شدید مخالفت کا دور ہے، مکی زندگی کا آخری دور چل رہا ہے اور اس وقت یہ سورہ نازل ہو رہی ہے، اور اس وقت بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو دعوت توحید دے رہے ہیں، دعوت آخرت اور دعوت رسالت سمجھا رہے ہیں، اور کس طریقے سے ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے اور اس کی سزا پھر کس طریقے سے اللہ رب العزت انہیں دیتا ہے. یہ سارے واقعات انشاءاللہ تعالی آج کی کلاس میں آئیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وقالوا یا ایہا الذین یا ایہا الذی نزل علیہ الذکر انکا لمجنون. اور انہوں نے کہا کہ یہ وہ شخص جس پر یہ ذکر نازل کیا گیا ہے، یقیناً تو تو مجنون ہے. استغفراللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ الفاظ استعمال کیے جا رہے ہیں کہ جس پر یہ ذکر یعنی قرآن نازل ہوا ہے وہ مجنون ہے. مجنون یعنی دیوانگی ہے، پاگل پن ہے، ان کے عقل کا کیا اندازہ لگایا جا سکتا ہے جو ایسے عظیم و شان کلام جو انسان کو انسانیت سکھا رہا ہو، جو انسان کو انسانیت جینے کا طریقہ سکھا رہا ہو، جو ان کے اندر سے برائیوں کو دور کر رہا، اچھائیوں کو داخل کر رہا ہو، جو انہیں معزز اور مکرم بنا رہا ہو،
ऐसे कलाम को सुनने के, ऐसे कलाम के नाजिल होने के बाद इनकी बगावत और नफरत का ये आलम कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मजनून कहते हैं। इस ताल्लुक से मुस्लिम ने, इमाम मुस्लिम ने एक हदीस बयान की है, मुस्लिम शरीफ हदीस नंबर 868। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि जिमाद मक्का में आए और कबीले, और ये कबीले अज का एक फर्द थे जिमाद, वो जिन्नों और आसेब वगैरह का दम किया करते थे। मतलब जिसको जिन्नात लग जाता था या आसेब लग जाता है, वो शख्स असल में मजनून हो जाता है। तो ये मजनूनों का गोया के इलाज करने वाले थे, कौन? जिमाद। उसने, और वो जब मक्का आए और जब उन्हें ये पता चला कि लोगों का ऐसा कहना है और कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्तगफिरुल्लाह मजनून है, तो वो ये कहता है, उसने जब मक्का में ये बेवकूफों से ये बात सुनी कि मोहम्मद सल्लम मजनून है, तो कहने लगा, जरा मैं भी उन्हें देखता हूं, शायद अल्लाह ताला मेरे हाथ से उन्हें शफा दे दे। अल्लाह, गर्ज ये के वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिला, उसने कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जिन्नों और आसेब वगैरह का दम किया करता हूं, यानी मजनूनों का दम किया करता हूं, और अल्लाह ताला जिसे चाहता है मेरे हाथ से शफा देता है, आपको क्या मर्ज है? रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात शुरू की। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इन्नल हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु, मन यहदिल्लाहु फला मुज़िल्ल लह व मन युज़लिल्लाहु फला हादिय लह, व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह, व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूल, अम्मा बाद। जिमाद कहते हैं कि आपने जो कलमा पढ़ा उसे फिर पढ़िए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कलमात को फिर पढ़े, यानी हम्द और सना के कलमात को फिर से पढ़े। जिमाद कहते हैं कि इस कलमे को आप फिर से पढ़िए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस कलमात को तीसरी बार पढ़ा, तो वो जिमाद कहते हैं कि मैंने काहिनों का कलाम सुना है, जादूगरों की बातें सुनी है, शायरों के अशआर सुने हैं, लेकिन आपके इस कलाम जैसा कलाम कभी नहीं सुना। ये कलाम तो समुंदर की तह तक पहुंचा हुआ है। अल्लाह अकबर, ये कलाम तो समुंदर की तह तक पहुंचा हुआ है। आप अपना दस्त मुबारक बढ़ा दें, मतलब आप अपना हाथ बढ़ा दें ताकि मैं इस्लाम पर बैत कर लूं। सुभान अल्लाह। जिमाद ने बैत की तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, यानी जिमाद ने इस्लाम कबूल कर लिया, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, और अपनी कौम के तरफ से? जिमाद ने कहा, हाँ मैं अपनी कौम के तरफ से भी बैत करता हूँ। सुभान अल्लाह। मुस्लिम शरीफ की हदीस थी, हदीस नंबर 868। इस हदीस से चंद बातें हमें पता चली। सबसे पहली ये कि जिस तरह कुरान हिदायत का जरिया है, उसी तरीके से हदीस भी हिदायत का जरिया है, यानी वही इलाही हिदायत का जरिया है। कुरान से भी हिदायत मिलती है लोगों को और हदीस से भी मिलती है। दूसरी बात यह पता चली कि आप पहले खुतबा, यानी अल्लाह का हम्द और सना, तौहीद और रिसालत का ऐलान करते और उसके बाद बात को शुरू करते। तो ये नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत हमें पता चली कि पहले आप अल्लाह रब्बुल इज्जत की हम्द और सना बयान करते, तौहीद और रिसालत का ऐलान करते और उसके बाद बात शुरू करते। तीसरी बात यह पता चली कि बाशऊर लोग जब आपसे मिलते और आपकी बात को सुनते, तो इन जहालाना बात जो मक्का के मुश्रिकीन किया करते थे, वो समझ जाते कि ये गलत है। आपसे जैसे ही आपकी गुफ्तगू सुनते, आपकी बात सुनते, आपके अखलाक को देखते, आपके चेहरे अनवर को देखते, तो जो जिनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हिदायत देनी होती या जो हिदायत के लायक होता, इस नेमत के लायक होता, तो जो अल्लाह की तरफ रुजू करने वाला होता,
जो अल्लाह की तरफ झुकने वाला होता तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उन्हें हिदायत दे देता। तो ये इनकी अपनी बात थी जो कुफार मक्का का अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिक्र किया कि वो इस तरीके से बदतमीजी किया करते थे। उसके बाद आयत नंबर 7 में देखते हैं तो और फिर उसके बाद वो कहते तू हमारे पास फरिश्ता क्यों नहीं ले आता अगर तू सच्चों में से है। यानी एक मजाक का दूसरा अंदाज और धमकी कि तुम हमारे लिए क्या कर सकते हो, ले आओ फरिश्ते को और बिगाड़ दे वो जो हमारे बिगाड़ सकते हैं। इस ताल्लुक से सूरह ज़ुख़रुफ़ और सूरह फुरकान के अंदर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान के फरमाए हैं। सूरह ज़ुख़रुफ़ आयत नंबर 53 के अंदर हम देखते हैं फिर इस वो मतलब कुफार मक्का या मुश्रिकीन किस तरीके से कहा करते थे, फिर उस पर सोने के कंगन क्यों ना उतारे गए या फरिश्ता जमा होकर उसके साथ आते। मतलब सोना इनके ऊपर उतर जाता, बहुत सारे दौलतमंद हो जाते ये, या कोई फरिश्ते उतरते और ना मानने वालों को डरा देते या मार देते, ऐसा क्यों नहीं हो गया। सूरह फुरकान की आयत नंबर 21 और 22 में अल्लाह ने जिक्र किया और उन लोगों ने कहा जो लोग हमसे मिलने की उम्मीद नहीं रखते, इस बात को नोट करें, और उन लोगों ने कहा कि जो हमसे मिलने की उम्मीद नहीं रखते हैं कि हम पर फरिश्ते क्यों ना नाजिल किए गए या हम अपने परवरदिगार को देख लेते। ऐसा शख्स जो मरने के बाद की जिंदगी का अल्लाह रब्बुल इज्जत की मुलाकात का यकीन नहीं रखता वही शख्स होता है जो अल्लाह के नबी की बात पर यकीन नहीं करता और फिर वो ये कहता है कि लेके आ जाओ फरिश्ते और जो अजाब ला सकते हो ला लो और इस तरीके की बातें वो कहते हैं। ये थी सूरह नंबर आयत नंबर 7। तो हमारे पास फरिश्ता क्यों नहीं ले आता अगर तुम सच्चे हो, तो इसके जवाब में फरिश्ते अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है कि फरिश्ते तो हम सिर्फ हक के साथ नाजिल करते हैं। जैसे वो फरिश्तों का मुतालबा कर रहे हैं कि फरिश्ते क्यों नहीं नाजिल हो जाते, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या फरमाता है कि हम तो फरिश्तों को हक के साथ नाजिल करते हैं। हक से मुराद अजाब के साथ नाजिल करते हैं, यानी जब अजाब किसी कौम के ऊपर नाजिल करना होता है, किसी इंसान की रूह निकालना होता है या बस्ती को खत्म कर देना होता है, बस्ती को तहवाला कर देना होता है, तब हम फरिश्तों को नाजिल करते हैं। हम फरिश्तों को, इसका मतलब ये कि फरिश्तों को तमाशे दिखाने के लिए नाजिल नहीं किया जाता, तुम्हें डराने और तुम्हें चमकाने के लिए नाजिल नहीं किया जाता, लोगों को मजबूर करने के लिए नाजिल नहीं किया जाता। ये बहुत अहम पॉइंट है आज की क्लास का कि ये जो मुतालबा कर रहे हैं कि फरिश्ते आ जाना चाहिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत मजबूर नहीं करना चाहता तुमको कि फरिश्ते तुम्हें मारे और तुम इस्लाम कबूल करो और फिर अल्लाह की इबादत करो। अल्लाह तो ये चाहता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो तुम्हें अक्ल और सलीम दिया है, तुम्हें सोचने और समझने की सलाहियत और ताकत दिया है, उससे अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुदरत को देखो, अल्लाह रब्बुल इज्जत के एहसानात को जानो, अल्लाह रब्बुल इज्जत के इनामात को जानो और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत से मोहब्बत करो और उसको सजदा करो और उसकी इताअत और फरमाबरदारी करो। अल्लाह जबरन नहीं कराना चाहता, अगर जबरदस्ती कराना चाहता होता तो फिर आपको वैसे ही करवा देता जैसे जैसे उसकी शान को लायक है कि आप देखें बड़े बड़े जानवर बड़े बड़े मखलूक को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपना ताबे फरमान बना दिया। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जबरदस्ती नहीं करना चाहता। यहां पे इनका इतना प्यारा जवाब दिया गया, फरिश्ते तो हम सिर्फ हक यानी अजाब के साथ नाजिल करते हैं और फिर उस वक्त उन कुफार को ढील नहीं दी जाती। यानी जब फरिश्ते आएंगे जिसका तुम मुतालबा कर रहे हो, फरिश्ते तो आएंगे और जब वो फरिश्ते आ जाएंगे तो फिर तुम्हें ढील नहीं दी जाएगी, फिर तुम्हें बचने का कोई रास्ता नहीं दिया जाएगा। आयत नंबर 9 इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, बेशक हमने ही इस कुरान को नाजिल किया है, यानी कुरान को नाजिल किया है और बेशक हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। तो कुरान को नाजिल करने वाला अल्लाह रब्बुल इज्जत और हिफाजत भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ही इसकी करेगा। एक सवाल पैदा होता है, कुछ लोग सवाल भी करते हैं कि इसके पहले भी आसमानी किताबें आई थी, उनकी हिफाजत क्यों नहीं की गई, तौरात ज़बूर और इंजील आई थी उसकी हिफाजत क्यों नहीं की गई। तो ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का दस्तूर है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की अपना फैसला है और इसकी हिकमत ये समझ में आती है कि पिछले जो किताबें आई थी
और लोगों ने अल्लाह ने उसकी हिफाजत की गारंटी नहीं ली, यानी उसकी हिफाजत नहीं की, तो लोगों ने उसके अंदर रद्दो बदल किया और रद्दो बदल करने की छूट अल्लाह की तरफ से और भी इसलिए दे दी गई क्योंकि उनके बाद दूसरे नबी आने वाले थे, दूसरी किताब आने वाली थी जो उस किताब की हकानियत को बता देने वाली थी और नबी बता देने वाले थे कि इन लोगों ने ये चीजों को अपने मर्जी से दाखिल कर दिया है, इसे निकाल दिया है। तो पिछली किताबें जो तहरीफ की गई, जो बदली गई, उसकी छूट की हिकमत यह समझ में आती है कि बाद में दूसरे नबी आने वाले थे और बाद में दूसरी किताब आने वाली थी जो पिछली किताब को मंसूख भी करने वाली थी, इस वजह से क्योंकि उन लोगों ने उसको तब्दील कर दिया था। अब कुरान क्योंकि आखिर किताब है, अब इसके बाद कोई दूसरी किताब नहीं आने वाली और ना ही दूसरे नबी आने वाले हैं, तो इस वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस कलाम की हिफाजत की जिम्मेदारी ले लिया ताकि कयामत तक आने वाले शख्स को अगर वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ रुजू करना चाहता है, अल्लाह की हिदायत को हासिल करना चाहता है, अल्लाह के मार्गदर्शन को हासिल करना चाहता है, तो वो कुरान पढ़े और उसको सारी की सारी बातें सही सही मिल जाए। कोई भी फिरका, कोई भी मुसलमान या कोई भी इंसान, यहूदी हो, नसरानी हो, मजूसी हो, मुस्लिम हो या कोई भी मुसलमान इंसान हो, यह कुरान को चेंज नहीं कर सकता, बदल नहीं सकता, इनकी सूरतों को बदल नहीं सकता। आपस में ये एक दूसरे से बहुत नफरत करते हैं, एक दूसरे से कुफार का फतवा भी देते हैं, लेकिन उसके बाद भी सबके पास कुरान एक जैसा मिलेगा। मुसलमानों के कई फिरके हो चुके हैं लेकिन जब भी आप किसी मुसलमान से कहेंगे कि कुरान दिखाएं तो वो कुरान एक ही जैसा मिलेगा। किसी भी मस्जिद में जाकर के इमाम के पीछे जब नमाज पढ़ेंगे तो वही सूरह फातिहा और वही कुरान की आयतें आपको मिलेगी जो आपने याद की हुई है। तो अच्छा, दूसरी बात ये कि ये बात कब कही गई, ये बात किस दौर में कही गई, जब दुश्मन चारों तरफ से इस्लाम को खत्म कर देने की कोशिश कर रहे हैं, सहाबा को मार करके मक्का जाने पर मजबूर कर रहे हैं, कुछ चंद लोग मक्का के अंदर बचे हुए हैं, मक्की जिंदगी का आखिरी दौर चल रहा है, कितना दहशत, अपनी जान बचाना मुश्किल है, अपने माल और अपने घर वालों को बचाना मुश्किल है, और उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत ये नाजिल कर रहा है पूरी शान के साथ, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि हमने इस जिक्र को नाजिल किया और हम इसकी हिफाजत करेंगे। ये वो दौर है जो आज से 1450 यानी 1400 साल पुराना दौर, जब प्रेस का, पेन का और कॉपी का कोई तसव्वुर नहीं था कि आप इसको छपवा लें और इसको महफूज करके रख लें, लिख लें और महफूज करके रख लें। उस दौर में जब लोग इसको चमड़े के अंदर लिखा करते थे, जानवरों की पीठ की हड्डियों के ऊपर लिखा करते थे, खजूर की शाखों के ऊपर लिखा करते थे, खजूर के दरख्त की जो शाख होती है उसके ऊपर लिखा करते थे, कोई प्रेस नहीं, कुछ नहीं, उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत ये बयान फरमा रहा है, जब दुश्मन इस्लाम को खत्म कर देना चाहते हैं, सहाबा को खत्म कर देना चाहते हैं, उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने शान के मुताबिक ये आयत नाजिल फरमाई कि हम इसको नाजिल कर रहे हैं और हम इसकी हिफाजत करेंगे। दूसरा, इस कुरान की तो हिफाजत किया ही किया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, और इसकी हिफाजत हर एंगल से की गई। जैसे आप देखें, इस जुबान की हिफाजत की गई, आज से 1450 साल पहले जो जुबानें बोली जाती थी, जो लैंग्वेज थी, वो लैंग्वेज आज नहीं है। हमारे हिंदुस्तान में भी जो लैंग्वेज बोली जाती थी और इसके पहले और कुछ सौ साल पहले, हम देखें कि संस्कृत बोली जाती थी और आज भी संस्कृत पढ़ाई जाती है, लेकिन संस्कृत में बात करने वाला आज तक आपको कोई मिला नहीं होगा। और भी कई लैंग्वेजें थी जो खत्म हो गई, अरब के अंदर भी बहुत सारी लैंग्वेजें थी लेकिन वो सब खत्म हो गई, लेकिन अरबी अभी तक उसी शान के साथ जिंदा है और कयामत तक जिंदा रहेगी। तो इस लैंग्वेज को भी जिंदा कर दिया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, यानी बाकी रखा लैंग्वेज के हिसाब से भी, जुबान के हिसाब से भी, और तीसरा इसे हिफ्ज किया गया, हिफ्ज के हिसाब से भी इसे महफूज किया गया, यानी 7 साल से लेकर के 70 और 80 साल का शख्स, मर्द हो या ख्वातीन हो, इसे हिफ्ज कर लेती है। दुनिया की कोई किताब ऐसी नहीं आई जिसे लोगों ने हिफ्ज किया हो। यह भी अल्लाह रब्बुल इज्जत की शान
कि इस उम्र में 60-70 साल की उम्र में और 6-7 साल के छोटे से बच्चों ने भी इसे हिफ्ज कर लिया और आज तक करते चले आ रहे हैं। और एक और बहुत बहुत ही शान के साथ इस बात को भी नकल करें कि जो इंसान इस पर अमल करता है उसकी भी हिफाजत की जाती है। सुभान अल्लाह, जो शख्स भी इस कलाम पर अमल किया करता है उसकी भी अल्लाह रब्बुल इज्जत हिफाजत करता है, दुनिया में भी हिफाजत, कब्र में भी हिफाजत, हश्र में भी हिफाजत, और हमेशा हमेश की जिंदगी में शान के साथ उसकी हिफाजत की जाती है, दुनिया और आखिरत में उसकी हिफाजत की जमानत अल्लाह रब्बुल इज्जत की हो जाती है। तो ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का एक बहुत बड़ा मुआवजा है कि मुस्लिम कई कबाइल में कई ग्रुपों में बढ़ गए हैं और इंसानियत भी कई ग्रुपों में बढ़ गई है, और कुरान को गलत साबित करने के लिए तो बाकायदा नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से ही लोग कोशिश कर रहे हैं, जद्दोजहद कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी अल्लाह के कलाम को बदलने की ताकत किसी के अंदर पैदा नहीं हो सकी। एक एक लफ्ज जैसे थे वैसे की वैसे ही। जैद कहते हैं कि आखिर दो आयतें सूरह तौबा की आखिर दो आयतें जो है अंसारी साहबा के पास मुझे मिली और ला करके फिर उसको कंप्लीट किया गया। मतलब एक एक चीज अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसकी महफूज कर दी, एक एक आयतें, एक एक लफ्ज, कौन सा लफ्ज कहां रहेगा, कौन सी आयत कहां रहेगी, ये सब अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से तय किया हुआ था। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले से ये बता दिया था कि सूरह फातिहा कहां रहेगी, फिर उसके बाद सूरह बकरा, फिर सूरह आले इमरान, सूरह निसा वगैरह वगैरह। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की ये आज तक ये मौजजा कि ये कलाम जैसा था वैसा की वैसा महफूज है। आयत नंबर 9 थी, आयत नंबर 10 देखते हैं। और यकीनन आप से पहले हम किसी ग्रोह में रसूल भेज चुके हैं, कई ग्रोह में, और यकीनन आपसे पहले हम कई ग्रोहों में रसूल भेज चुके हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत का यह दस्तूर रहा है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हर ग्रोह में, हर इलाके में, हर दौर में अल्लाह ने अपने नबियों को भेजा है ताकि अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुंच जाए। जो ईमान लाए वो ईमान ला ले, और जो इनकार करे वो हश्र के मैदान में कोई ये उसके लिए हुज्जत हो जाए, हश्र के मैदान में उसके लिए हुज्जत हो जाए, वो ये ना कह सके कि मेरे तक कोई पैगाम नहीं आया था। और इस काम को नाजरीन अच्छी तरह समझ लें, ये काम अल्लाह रब्बुल इज्जत का है। जैसे अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम के लिए कहा कि मैंने ए मूसा तुझे अपनी जात के लिए चुन लिया है, यानी अपने पैगाम को लोगों तक पहुंचाने के लिए मैंने तुम्हें चुन लिया है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इस पैगाम को लोगों तक पहुंचा करके रहता है। तो हर दौर में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अंबियाओं को भेजा, और यकीनन आपसे पहले हम कई ग्रोहों में रसूल भेज चुके हैं, और उनके पास जो भी रसूल आया वो उससे मजाक करते थे। हर दौर में यही हुआ है कि नबियों के साथ मजाक किया गया। हम उस तरह मुजरिमों के दिल में हंसी मजाक डाल देते हैं, क्योंकि ये मुजरिम है, तो अल्लाह फरमाता है कि हम इनके दिलों में हंसी मजाक डाल दिया करते हैं, और वो इस कुरान पर ईमान नहीं लाते, और ये पहले लोगों के तरीके गुजर चुके हैं। मतलब पहले लोगों की ये सुन्नत है, तरीका है, और ये गुजर चुका है। क्या पता चला कि यकीनन कि नबी करीम को यहां पर तसल्ली दी गई कि ये सिर्फ आपके साथ नहीं, आपके पहले भी जितने अंबिया जिस ग्रुप में आए हैं उनके साथ मजाक उड़ाया गया। क्या वजह हो सकती है? सीध साफ जाहिर होता है कि उन्हें यकीन नहीं था मरने के बाद की जिंदगी का, उन्हें यकीन नहीं था कि दुनिया का कोई बनाने और चलाने वाला है और फिर से इंसानियत को पैदा करने वाला है, उन्हें यकीन नहीं था, इस वजह से वो इसको मजाक की चीज समझते थे और हंसी और खेल समझते थे। सूरह यासीन की आयत नंबर 30 के अंदर भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस किस्म की बात बयान फरमाई है। सूरह यासीन आयत नंबर 30 में हम देखते हैं अल्लाह फरमाता है, हाय अफसोस बंदों पर, उनके पास कोई रसूल नहीं आता रहा मगर वो उससे ठट्टा किया करते थे, यानी मजाक उड़ाया करते थे। हर दौर में जब भी कोई नबी किसी कौम की तरफ आया है तो कौम के लोगों ने उनसे मजाक किया है। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास
رضی اللہ عنہ نے قرآن کریم کی یہ آیت کریمہ کون سی؟ سورہ ہجر آیت نمبر 95، بے شک ہم تجھے مذاق اڑانے والوں کے مقابلے میں کافی ہیں، ہم تمہارے لیے مذاق اڑانے والوں کے مقابلے میں کافی ہیں۔ اللہ کے نبی کا مذاق اڑانا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یعنی نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا انکار کرنا اور اس پر ہنسنا کہ یہ تو پہلے کی بات تھی، یہ تو 1450 سال پہلے ہو سکتا تھا، ابھی مناسب نہیں ہے۔ اور کیا ہم اپنے باپ دادا کے طریقوں کو چھوڑ دیں؟ کیا ہم اپنے خاندان اور رشتہ داروں اور دوست احباب کے طریقوں کو چھوڑ دیں؟ یعنی اللہ کے نبی کی حدیثوں کا مذاق اڑانا، آپ کی سنتوں کا مذاق اڑانا، آپ کے طریقے کا مذاق اڑانا، آپ کے دین کا مذاق اڑانا، اور یہ بہت شدید جرم ہے۔ یہ ذاتی طور پر نبی مکرم کا مذاق نہیں ہے، یہ دین کا مذاق ہے، کیونکہ وہ مذاق آپ کا نہیں، آپ کے دین کا اڑا رہے ہیں۔ ایک جگہ اور اللہ رب العزت نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کو انکار نہیں کرتے، یہ تو آپ کے رب کے کلام کا انکار کرتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت کے دین کا مذاق اڑانا یہ کوئی چھوٹا موٹا جرم نہیں ہے۔ اس تعلق سے ایک حدیث دیکھیں، آپ اس کو پھر سے دیکھیں۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ قرآن کریم کی یہ آیت کریمہ کہ بے شک ہم تمہیں مذاق اڑانے والوں کے مقابلے میں کافی ہیں، تو واقعی جو بھی اللہ رب العزت کے نبی کا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑاتا ہے، یعنی آپ کی حدیث کا، آپ کی سنتوں کا، آپ کے طریقے کا، کوئی بھی طریقہ ہو، اس کا اگر وہ مذاق بناتا ہے، دین کا مذاق بناتا ہے، تو اللہ رب العزت کیا فرماتا ہے؟ کہ میں اس کے لیے تمہارے مقابلے میں کافی ہوں، بے شک ہم تجھے مذاق اڑانے والوں کے مقابلے میں کافی ہو جاتے ہیں۔ سورہ ہجر آیت نمبر 95، کیسا کافی ہو جاتا ہے اللہ رب العزت، اس میں ہمارے لیے بہت بڑی عبرت ہے۔ اور فرمایا، پھر اس کے بعد فرماتے ہیں، کون؟ ابن عباس فرماتے ہیں، اور فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑانے والے یہ لوگ تھے۔ آپ نے، ابن عباس نے آیت کو پڑھا اور پھر فرمایا کہ نبی مکرم کا مذاق اڑانے والے یہ لوگ تھے، ولید بن مغیرہ، سعود بن یغوز، ابو زمہ اور حارث بن ایتل اور آز بن وائل، پانچ نام میں نے بتایا آپ کو۔ سیدنا جبرائیل علیہ السلام رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو اللہ تعالی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مذاق اڑانے والوں کی شکایت جبرائیل علیہ السلام سے کی۔ دیکھیے، اصل میں جبرائیل علیہ السلام کا آنا یہ اللہ رب العزت کی مشیت کے حساب سے ہی ہے، اور نبی مکرم کا دین کے اندر کوئی بات کہنا، اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے نبی اپنے طرف سے کچھ نہیں کہتے، وہ وحی کہتے ہیں جو وحی الہی ہوتی ہے۔ تو جو شخص مذاق اڑا رہا ہے اس کے لیے یہاں پہ عبرت ہے، اور یہاں پہ نام بتائے گئے اس حدیث کے اندر، ابن عباس رضی اللہ عنہ کی حدیث کے اندر، کہ یہ شخص تھے جو ولید تھا اور سعود تھا، ابو زمہ تھا اور حارثہ تھا اور آس تھا۔ تو یہ جو پانچ شخص تھے، ان کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام کو بتایا کہ یہ لوگ مذاق اڑاتے ہیں۔ کس کا؟ ذات کی بات نہیں ہو رہی، دین کا مذاق اڑاتے ہیں، اللہ کی شریعت کا مذاق اڑاتے ہیں، اللہ رب العزت کے قانون کا مذاق اڑاتے ہیں، یا اللہ رب العزت کے نبی کی سنتوں کا مذاق اڑاتے ہیں۔ اور نبی کی سنتیں اپنی مرضی سے نہیں تھی، نبی مکرم کی ہر سنت اللہ رب العزت کی طرف سے تھی۔ تو آپ کے طور طریقے کا ہو، آپ کے بزنس کے طریقے کا ہو، آپ کے نکاح کے طریقے کا ہو، آپ کی زندگی گزارنے کے کسی بھی طریقے کا، اگر کسی شخص نے مذاق اڑایا تو وہ اس حدیث کو سن لے۔ جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ولید کو کر دیا، ولید جو شخص مذاق اڑاتا تھا، کر دیا، اور اس کے بغل میں ایک رگ کے طرف اشارہ کیا، بغل میں ایک رگ کے طرف یعنی نس کے طرف اشارہ کیا۔ ایک تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل سے پوچھا، آپ نے ولید کے ساتھ کیا کیا؟ جبرائیل نے کہا، میں نے اس کو سزا دی،
उसके बाद क्या जिब्राइल अपनी तरफ से सजा दे रहे हैं, ये अल्लाह की तरफ से सजा है। उसके बाद जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने सऊद को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कर दिया और उसकी आंख के तरफ इशारा किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बारे में भी जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा। आपने उससे कहा कि जिब्राइल ने कहा मैंने उससे निपट लिया। जिब्राइल कहते हैं मैंने उससे निपट लिया, किससे? सऊद से, जो आंख की तरफ जिसका इशारा किया था। फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अबू जम्मा को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने किया और उसके सर के तरफ इशारा किया, सर के तरफ इशारा किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से कहा आपने उसका क्या बंदोबस्त किया? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा मैंने उससे भी बदला ले लिया। अब आखिरी बचा, उसके बाद जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हारिस को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने किया और उसके सर या पीठ के तरफ इशारा किया, मैंने उससे भी इंतकाम ले लिया। और फिर जिब्राइल क्या कहते हैं, मैंने उससे भी इंतकाम ले लिया। एक और बचा है। इस तरह आज को गिरा तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने उसके पांव के तलवे के जानिब इशारा किया। आज को बुलाया गया मतलब दिखाया गया और उसके तलवे की तरफ जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने इशारा किया, मैंने उससे भी निपट लिया। और वो कहते हैं मैंने उससे भी निपट लिया। ऐसे करके पांचों का हुआ। वलीद को इशारा इस तरह, अब देखिए इसका अंजाम क्या हुआ। जो अल्लाह की तरफ से अजाब देने के लिए फरिश्ते आया करते हैं वो किस तरीके से अजाब देते हैं अल्लाह के दीन का मजाक उड़ाने वालों को भी। वलीद इस तरह मिले के खुजा कबीले का एक शख्स जो अपनी तीरों को तरतीब दे रहा था। खुजा कबीले का एक शख्स जो था वो तीर को तरतीब दे रहा था और वहां से वलीद का गुजर हुआ। वलीद को जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाता था उसके पास से, यानी दीन का मजाक उड़ाता था उसके पास से वलीद का गुजर हुआ तो एक तीर उसके बगल के नीचे लग गया, जाकर लगा और उसके रग को काट दिया। मतलब जहां जिस रग के तरफ, जिस नस के तरफ जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने इशारा किया था, धोखे से खुजा कबीले के एक शख्स का तीर उसी जगह जाकर के लगा और वो हलाक हो गया। क्या पता चला? कि ये सब बहाने हुआ करते हैं कि वो गाड़ी से जा रहे थे और अचानक एक्सीडेंट हो गया, वो ऐसा कर रहे थे और अचानक कुछ नहीं होता। ये सारी की सारी अल्लाह रब्बुल इज्जत के तरफ से प्लानिंग रहती है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की मशीयत रहती है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से फैसला कुन बात होती है। धोखा कुछ भी नहीं होता इस दुनिया के अंदर, सब कुछ अल्लाह के पास रिकॉर्डेड है। तो अल्लाह की जिब्राइल इस्लाम ने जहां पे इशारा किया था जिस रग की तरफ, उस रग पे जाकर के तीर लगा और वह हलाक हो गया। सऊद मतलब अंधा हो गया। सऊद से इंतकाम इस तरह लिया गया कि उसके सर में जख्म हो गया जिसकी वजह से वो मर गया। हारिस से इंतकाम इस तरह लिया गया कि जर्द पानी ने चारों तरफ से उसे घेर लिया। जर्द रंग के पानी ने चारों तरफ से उसे घेर लिया, यानी किसी जहां पे पानी की बाढ़ आई होगी वहां कहीं फंस गया होगा, उसके पेट में दाखिल हो गया। मतलब वो जर्द पानी जो था उसके पेट में दाखिल हो गया और सूरत हाल ये हो गई कि उसका पानी, उसका मतलब वो जो जर्द रंग का पानी था, पाखाना उसके मुंह से निकलने लगा। अस्तगफुरुल्लाह। तो पानी उसका पैखाना उसका मुंह की तरफ से निकलने लगा और वो इसी बीमारी में हलाक हो गया। आस को सजा इस तरह मिली कि उसके सर में इस तरह का फोड़ा निकला जिस तरह का एक कांटेदार पौधा हिजाज के रेगिस्तान में उगता है। उस कांटेदार हिजाज पौधा इसके सर से निकला और एक ऐसा फोड़े की तरह निकला और वो फोड़ा पूरे जिस्म में, पूरे मुंह में उसके फैल गया और इस तरीके से उसकी मौत हो गई। ये था अल्लाह के दीन का
نبی مکرم کی سنت، آپ کے فرمان، آپ کی حدیث کا مذاق اڑانا، آپ کے طریقے کا مذاق اڑانے کی سزا. اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے کہ ہم دین کے اندر کسی بھی چیز کا اگر مذاق اڑاتے ہیں تو ہم عذاب کے مستحق ہو جائیں گے. اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے. یہ حدیث تھی البحقی، سنن البحقی، جلد نمبر 9، حدیث نمبر 17731. دلائل نبوت بحقی دوسرا لکھیں، جلد نمبر 2، صفحہ نمبر 316 سے 318 تک اس کی تفسیر آپ کو اس میں مل جائے گی. اور تفسیر دعوت القرآن جلد نمبر 3، صفحہ نمبر 248. چلیے واپس آئیں اپنے درس کی طرف، اپنی کلاس کی طرف. اور ان کے پاس جو بھی رسول آیا وہ اس سے مذاق کرتے تھے. ہم اسی طرح مجرموں کے دلوں میں ہنسی مذاق ڈال دیتے ہیں. وہ اس قرآن پر ایمان نہیں لاتے اور یہ پہلے لوگوں کی طریقے گزر چکے ہیں. یہاں سے بھی اگر ان دونوں آیتوں پہ بھی آپ غور کریں نا، تو نبی کے مذاق اڑانے کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت نے قرآن کا ذکر کیا ہے. اگر یہ ذاتی بات ہوتی تو یہاں پہ اس انداز میں بات نہیں آتی. پھر سے دیکھیں، ہم اسی طرح مجرموں کو، مجرم کس کو کہا جا رہا ہے؟ جو اللہ کے نبی کا مذاق اڑا رہے ہیں، یعنی آپ کی سنتوں کا، آپ کے طریقے کا، آپ کے حکم کا، آپ کے فرمان کا، آپ کی حدیثوں کا جو مذاق اڑا رہے ہیں. اور کیوں مذاق اڑا رہے تھے نبی مکرم کا؟ کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد زندگی ہے. کیونکہ آپ کا یہ کہنا ہے کہ پوری دنیا کا بنانے اور چلانے والا کوئی ہے اور وہ ایک ہے اور عبادت کے لائق وہی ہے، وہی واحد ہے. ذات کے اعتبار سے، عبادت کے اعتبار سے، ربوبیت کے اعتبار سے، الوہیت کے اعتبار سے، اور اسماء الحسنی کے اعتبار سے. تو ان کو مذاق چھوٹتا ہے. آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ ہے وہ ان کو ہنسی اور کھیل لگتا ہے، جو آسمانی طریقہ ہے. تو ہم اسی طرح مجرموں، اس کو مجرم کہا اللہ نے، دلوں میں ہنسی مذاق ڈال دیتے ہیں. تو اللہ رب العزت بھی ان کو اسی حالت پہ چھوڑ دیتا ہے. وہ اس قرآن پر ایمان نہیں لاتے اور یہ پہلے لوگوں کے طریقے پر چل رہے ہیں. ان کا یہ انجام ہے. اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے، آمین. آیت نمبر 14، اور اگر ہم ان پر آسمان سے ایک دروازہ کھول دیں پھر وہ اس پر چڑھنے لگیں. مطلب یہ جو مانگ رہے ہیں کہ معجزہ کیوں نہیں دکھایا جا رہا ہے یا فرشتے کیوں نہیں آ جا رہے، تو قیامت تک آنے والے مومنوں کو اللہ رب العزت خبر دے رہا ہے کہ اگر ایسے بڑے بڑے معجزے بھی دکھا دیے جائیں، یہاں تک کہ آسمان کھول دیا جائے اور وہ اوپر تک جا کر کے اس کو دیکھ بھی لیں، تو کیا ہوگا؟ آیت نمبر 14، اور اگر ہم ان پر آسمان سے ایک دروازہ کھول دیں پھر وہ اس پر چڑھنے لگے، تب بھی وہ یہی کہیں گے کہ ہماری تو نظر ہی بند کر دی گئی ہے، بلکہ ہم لوگوں پر جادو ہو گیا ہے. مطلب اس کو بھی وہ جادو کا نام دے دیں گے اور ایمان نہیں لائیں گے. کفار نشانیوں کو دیکھنے کے بعد بھی ایمان نہیں لائیں گے. اس آیت کے بعد آیت نمبر 16 آ رہی ہے، اس کا اس آیت سے کیا تعلق ہے؟ اس پہ غور کرتے ہیں. اور یقیناً ہم نے آسمان میں ستارے بنائے اور اسے ناظرین کے لیے زینت بنائی. کیا اس کا تعلق ہو سکتا ہے اس آیت سے؟ آگے پیچھے کی آیتوں سے ایک دوسرے کا تعلق ہوتا ہے. یہاں پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر آسمان کے دروازے کھول دیں اور یہ چڑھ کر کے دیکھ لیں، اوپر فرشتوں کو دیکھ لیں، اللہ رب العزت کی قدرتوں کو دیکھ لیں، نشانیوں کو دیکھ لیں، تو بھی یہ ایمان لانے والے نہیں. اور یہ کیا کہیں گے کہ ہم پر تو نظر بند کر دی گئی ہے، ہم پر تو جادو ہو گیا ہے، یعنی جو چیز ہے وہ حقیقت میں ہے نہیں لیکن ہمیں دکھائی دے رہی ہے. جادو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہ جو چیز نہ ہو وہ دکھائی دے. تو یہ ایسا کہیں گے. کیوں؟
दूसरी आयत में उसका जवाब दिया गया, यकीनन हमने आसमान में सितारे बनाए और उसे नाजरीन के लिए जीनत बनाई। मतलब इतनी बड़ी बड़ी निशानियां तो ये देख ही रहे हैं, इतने बड़े बड़े अल्लाह रब्बुल इज्जत की मखलूक को तो ये देख ही रहे हैं, लेकिन उसके बाद क्या ये ईमान ले आ रहे हैं? और जिन्होंने ईमान लाया उन्होंने कैसे लाया ईमान? उन्होंने अल्लाह की निशानियों को देख करके ही तो अल्लाह रब्बुल इज्जत पर यकीन किया है। जबरदस्ती नहीं करना चाहता अल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें अक्ल सलीम दी है और वो देखना और उस अक्ल सलीम से हम अपने रब को पहचाने जाने और उसकी इबादत करें, उसकी इताअत और फरमाबरदारी करें, ये चाहता है हमारा रब। आप देखिए कितना कितनी अजीम और शान कुदरत है अल्लाह रब्बुल इज्जत की, ये सितारों का, ये बुरूज का, जो बड़े बड़े सितारों के किले हुआ करते हैं उसको बुरूज कहते हैं। और यकीनन हमने आसमान में सितारे बनाए, यानी कितनी ऊंचाई में ये सितारों के झुंड हुआ करते हैं और इनकी खूबसूरती और इनका अलग अलग कलर का होना, इनकी सेटिंग की ये ऊंचा कितना, कितनी ऊंचाई पे एक सितारा रहेगा, फिर दूसरी कितनी ऊंचाई पर रहेगा, फिर दूरियां इसकी किस तरीके से रहेगी, क्या उसकी सेटिंग होगी कि वो देखने में कितना खूबसूरत नजर आता है, कि कलर भी उसके अलग हैं, उसका डिजाइन भी आगे पीछे से दूर दूर है और वो सब उसी दूरी के हिसाब से चल रहे हैं, कोई ऐसा भी नहीं कि वो आगे पीछे आ रहे हैं, और उसकी रोशनी का जमीन की तरफ आना, ये सारी चीजें क्या ये इस बात का यकीन और दलील नहीं है कि इसका कोई बनाने और चलाने वाला है? ये गैलेक्सियों का, एक गैलेक्सी का दूसरी गैलेक्सी के अंदर दाखिल होकर के निकल जाना, अल्लाह अकबर, लेकिन इतनी बड़ी बड़ी निशानियां भी ये आफाक का देख करके, देखने के बाद भी इनका नजरे कतरा देना, ये किसी भी हालत में ईमान लाने वाले नहीं। और यकीनन हमने आसमान में सितारे बनाए और उसे नाजरीन के लिए जीनत बनाई, ये नाजरीन के लिए जो देखने वाली आंखें हैं, जो उस नजर से देख रही हैं, देखते तो साइंटिस्ट भी, वो आपको दिन रात उसकी खोज करके बताते रहते हैं कि ये तारे के अंदर ये खूबियां हैं और इसकी ऊंचाई ये है और ये इस रफ्तार से चलता है और इसका कलर ये है और इसके अंदर फला फला चीजें हैं, वो सारी चीजें बताता है, ये इस नजर से देखता है कि मैं उसके रिसर्च करूंगा और अपना नाम कमाऊंगा। लेकिन वो नजर जो उसको इस नजर से देखता है कि इसको किसने बनाया, कैसे बनाया, क्यों बनाया, इसका बनाने वाला, इसका चलाने वाला कितना अजीम है, कितनी ताकत और कितनी कुदरतों का मालिक है, इस नजर से जो देखता है वो उस तक पहुंचता है। अपने अपनी अपना अपना असल में सोच हुआ करती है, जैसे बुखारी ने पहली हदीस बयान फरमाई, इन्नमल आमालु बिन्नियात, नियत जिस तरीके की होगी उस तरीके का नतीजा निकलेगा। तो इसकी नियत अल्लाह की मखलूक को देखने के लिए यह है कि इसको बनाने वाला कोई है, इसको चलाने वाला, इसको क्यों बनाया, इसको कैसे बनाया, किसके लिए बनाया और इसको किस तरीके से चला रहा है, उसको देख करके वो अपने खालिक को पहचान लेते हैं, वो अपने खालिक की कुदरतों को देख करके उस पर ईमान ले आते हैं। तो जिसने इन बनी हुई चीजों को देख करके ईमान नहीं ला रहा है, अब फरिश्तों का उतर जाना और ये आसमान को खोल देना और वहां पर जाके देख लेना, तो भी ये ईमान लाने वाले नहीं, ये तो दुनिया की जिंदगी में ही ये दीवाने हो चुके हैं दुनिया को हासिल करने के लिए। और जब कोई दीवाना हो जाता है किसी की मोहब्बत में, किसी को पाने के लिए, फिर उसे कोई भी चीज दिखाई नहीं देती, उसको कोई भी चीज समझ में नहीं आती। अल्लाह महफूज रखे ऐसे लोगों से, और हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत की हर बनाई हुई चीज पर गौर फिक्र करने और तदब्बुर करने की कोशिश की तौफीक बख्शे, आमीन या रब्बुल आलमीन। आयत नंबर 17, और हमने उन्हें हर शैतान मर्दूद से महफूज रखा, मगर जो चोरी छुपे सुने तो चमकता हुआ सितारा उसका पीछा करता है। इस आयत में, मतलब आयत नंबर 15 से 18 तक, इमाम बुखारी ने इसकी तफसीर में एक हदीस बयान की है, हदीस नंबर 4701। यानी सितारों के तखलीक का मकसद, इसके पहले भी हम पढ़ चुके हैं, सितारों की तखलीक का तीन मकसद है, एक तो आसमान की जीनत, खूबसूरती, और इस पर अगर हम गौर करें तो हम आसमान की तरफ देखें तो हमें आसमान वीरान नजर नहीं आना चाहिए, खूबसूरत नजर आना चाहिए।
अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इतना बड़ा जाल, इतना बड़ी बड़ी गैलेक्सियां बिछा दिया सितारों की, जो हमारे देखने का इतना ख्याल रखता है जो रब, क्या वो हमें रोटी कपड़ा मकान के लिए परेशान करना चाहता है? ये नेमतें तो उसने हमारे ही लिए दी है, लेकिन ये परेशानियां क्यों आती है? हमारे आमाल की वजह से। और अल्लाह फरमाता है कि बाज आमाल का नतीजा हम तुम्हें दिखाते हैं, और इसलिए दिखाते हैं ताकि तुम जानो अपने गुनाह को और रुजू करो। दो बात पता चली कि हम जान लें कि हमारे गुनाह का ये नतीजा है जो हमें इस दुनिया में मिल रहा है, कुछ गुनाह का, अगर पूरे गुनाह का मिल जाएगा तो क्या हालत होगी, और ताकि तुम रुजू करो, क्योंकि मरने के बाद एक दिन के लिए भी रुजू होना तुम्हारे बस की बात नहीं होगी या तुम्हारे मुकद्दर में नहीं होगा। कब्र में भी यही कहेगा इंसान कि अल्लाह एक दिन के लिए जाने दे, हश्र में भी यही कहेगा एक दिन के लिए जाने दे, और जहन्नम में भी यही कहेगा कि एक दिन के लिए जाने दे अल्लाह, मतलब अपने वक्त का मुतालबा करेगा कि एक बार मैं दुनिया में चले जाऊंगा तो तेरे नबी की तेरी बात पर ईमान लाऊंगा, यानी तौहीद पर ईमान लाऊंगा और नबी की इताअत कर लूंगा, मौका नहीं मिलेगा। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे हमें जो है हमारे गुनाहों की सजा, कुछ सजा वो देता है। बहरहाल तो अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें इतनी नेमतें दे करके क्या चाहता है, हमें वो खुश देखना चाहता है इस दुनिया की जिंदगी में भी और उस दुनिया की जिंदगी में, लेकिन हमने उसकी नाफरमानी करके, अपने खालिक और मालिक की नाफरमानी करके हम खुद मुसीबतों और परेशानियों में उलझ गए। हम अपने बनाने वाले के डायरेक्शन के हिसाब से, कोई भी मशीन जब अपने बनाने वाले के डायरेक्शन के हिसाब से नहीं चलेगी, बेहतर चल ही नहीं सकती। बनाने वाला बताएगा उसके लिए क्या हलाल है क्या हराम है, उसे क्यों पैदा किया गया है, उसका काम क्या है, जब तक वो उस हिसाब से नहीं चलेगी वो बेहतर नहीं चल सकती। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आसमान बेहतर लगे, अच्छा लगे, इसलिए सितारों के झुंड लगा दिया। पैदाइश का मकसद एक सितारों की, दूसरी पैदाइश का मकसद कि वो दुनिया में रोशनी जब खत्म हो जाती है तो उसके जरिए से रोशनी आती है और रास्ता बताने के काम आता है, और तीसरा शैतान को मार भगाने का एक आला इसको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनाया है। अब हम हदीस देखते हैं, सूरह हिज्र की आयत नंबर 15 से 18 तक की तफसीर में इमाम बुखारी ने इस हदीस को रिवायत किया है, हदीस नंबर 4701। हज़रत अबू हुरैरा से मरवी है कि हदीस में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला जब आसमान में कोई फैसला फरमाता है तो फरिश्ते अल्लाह ताला के फरमान के सामने झुकते हैं, अपने परों को इस तरह मारते हैं जैसे पत्थर पर कोई जंजीर खींची जा रही हो। अल्लाह अकबर, वो भारी भरकम फरिश्ते। कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम के कद कामत के बारे में नबी मुकर्रम ने फरमाया कि उनका जमीन में पैर था, मैंने उनको असल हालत में देखा तो जमीन पर पैर था, आसमान पर सर टिका हुआ था, एक पर इस जमीन को पलटा देने के लिए काफी है, इतने बड़ा जिब्राइल अलैहिस्सलाम, मीकाइल अलैहिस्सलाम, इस्राफील अलैहिस्सलाम, एक फरिश्ते के मुंह में सूर है और सर अल्लाह रब्बुल इज्जत खान अल्लाह की तरफ लगी हुई है, सर झुका हुआ है कि अल्लाह हुक्म दे और वो फूंक दे और जमीन टेढ़े बनकर के रुई की धुनी की तरह उड़ जाए, ऐसे भारी भरकम फरिश्ते। जब अल्लाह रब्बुल इज्जत कोई पैगाम देता है उनको तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में आकर के ऐसे खामोशी के साथ बैठते हैं कि उनके पर जब जमीन, उनके पर जब नीचे लगते हैं तो जंजीरों की आवाज आती है, जंजीरों के जैसी आवाज निकलती है और वो खामोश होकर के अल्लाह का पैगाम को सुनने लगते हैं, अल्लाह के फरमान को, अल्लाह के ऑर्डर को सुनने के लिए खामोशी इख्तियार करते हैं। हदीस की रिवायत में, इब्न अब्दुल्ला की रिवायत में तो अल्फाज यहां तक है कि जबकि दिगर रावियों ने इसके बाद ये अल्फाज जिक्र किए हैं कि अल्लाह ताला का ये फैसला उन तक पहुंच जाता है और जब उनके दिलों से अल्लाह इस्तराब दूर हो जाता है तो वो कहते हैं, इस्तराब यानी जब उनके दिलों से अल्लाह की, जो अल्लाह रब्बुल इज्जत की अजमत, उसका डर, उसका खौफ, जब ये जाता रहता है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत बयान कर रहा उसके सामने हाजिर है, अपने परों को जमीन में रख करके और बैठ गए हैं चुपचाप सुनने के लिए, और ऐसी कैफियत होती है अल्लाह के सामने उनकी, ऐसे वो लरजाते हैं, ऐसे कांपते हैं, ऐसे ऐसे घबराते हैं कि जब वो बयान खत्म हो जाता है तो आपस में एक दूसरे से पूछते हैं क्या फरमाया तुम्हारे रब ने, तो फरिश्ते कहते हैं अल्लाह ने हक फरमाया, और वो आली रुतबा
और गिना कुदरत वाला है, गिना कुदरत वाला है, आपस में एक दूसरे से फिर वो इस तरीके से कलाम करते हैं। मतलब इस अंदाज में वो सुन रहे हैं कि वो कंफर्म कर रहे हैं कि हमने यही सुना था कि नहीं, यही फरमान था या नहीं अल्लाह रब्बुल इज्जत का। इस फैसले को वो सुनते हैं और वो फैसला फिर दुनिया में नाफिस होता है। मान लेते हैं कि फला जमीन को फाड़ देना है, फला वक्त में, फला तारीख को उस जमीन को फाड़ना है, फला जगह बारिश होगी, फला जगह अच्छा गल्ला होगेगा, फला जगह सूखा पड़ेगा। ये इस तरीके के फैसले जो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरिश्तों को देता है, तो ये फरिश्ते आपस में बात करते हैं और उसी बीच शैतान वहां पर पहुंचते हैं, जिन्नात वहां पर पहुंचते हैं और उनकी कुछ बातों को सुन लेते हैं। सुन करके जब वो भागने लगते हैं, अब मैं हदीस का मफहूम बता रहा हूं, जब वो भागने लगते हैं तो एक सितारा यानी जिसका नाम शाहब साकिब उनके पीछे लगता है, यानी आग का एक गोला, सितारे की तरह का होता है ये, आग का एक गोला उनके पीछे लगता है और उन्हें हलाक कर देता है। कभी कभी ये होता है कि वो हलाक नहीं होते अल्लाह रब्बुल इज्जत की इज्जत से, अल्लाह के हुक्म से, क्योंकि अल्लाह की मर्जी के खिलाफ कुछ भी नहीं होता। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी को छोड़ देता है, तो वो जो सितारा है यानी शहाब साकिब जो है, जो आग का गोला है, वो उसको जलाता नहीं है और वो बच करके आ जाता है और अपने काहिन को और अपने जादूगर को, जो दुनिया के अंदर जो जादूगर बैठे हुए, काहिन बैठे हुए, ज्योतिषी बैठे हुए, उनको आकर के बताता है कि ये फैसला किया गया है। और वो जो ज्योतिषी है वो एक में सौ को मिला करके, झूठी बातों को मिला करके लोगों का ईमान खराब करता है कि देखो ये होने वाला है, ऐसा होने वाला है, फला तारीख को ऐसा होने वाला है। और जब वो बात रूहमा हो जाती है, वो एक बात जब सही हो जाती है, तो लोग उस पर यकीन करने लगते हैं और अपने ईमान को गंवा देते हैं। यहां तक के नबी करीम, यह हदीस का यहां पर खत्म हुई, यहां तक के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां तक फरमाया कि जिसने काहिन की बात पर, ज्योतिषी की बात पर ईमान लाया, यकीन कर लिया, उसने मेरी नबुवत का इनकार कर दिया। इतना बड़ा गुनाह, ऐसा कबीरा गुनाह है। तो काहिन की बात झूठी बात हुआ करती है और वो इस तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत, असल में देखिए दुनिया जो है अल्लाह ने एग्जाम के लिए ही बनाया है और एग्जाम का एक ये भी पार्ट है कि काहिन को बना दिया, वो खबर को सुन लेता है, शैतान आकर के उसको एक बात बताता है और एक की दस लगा करके वो हमें झूठ झाट बयान करता है कि देखो तुम्हारे साथ ऐसा ऐसा हुआ था पिछले जमाने में। अच्छा काहिन क्या करते हैं, यह हदीस का यहां पर बात खत्म हो गई। काहिन क्या करते हैं, काहिन किसको कहते हैं, जो ज्योतिषी हुआ करते हैं, जो हाथ की रेखाओं को देख करके बताते हैं या कभी आपके नाम के एक लफ्ज को लेकर के और फिर उसकी राशि बनाते हैं, फिर उसके हिसाब से बताते हैं, या वो सितारों के हिसाब से बनाते हैं कि तुम्हारी पैदाइश फला मिनट फला सेकंड में हुई थी और वो सितारा इस तरफ गर्दिश कर रहा था, उधर जा रहा था, इसलिए तुम्हारी राशि जो है वो फला सितारे से मिलती है, मकर से मिलती है, फलाने से मिलती है, लिब्रा से मिलती है, फलाने से मिलती है। अब तुम्हारा उसके हिसाब से फिर वो जन्म कुंडली भी बनाता है कि तुम्हारे साथ इतने हादसे होने वाले हैं, तुम्हारा इतना निकाह होगा, इतनी बीवियां होंगी, फला होगा, ये सारी चीजें। ये सारी बातें गैब की बातें और गैब के ताल्लुक से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमा दिया कुल्ला ला यालमु मन फिस समावात वल अर्ज गैब इल्लल्लाह, जमीन और आसमान के अंदर गैब की चीजें कोई नहीं जानता सिवाय अल्लाह के। जमीन और आसमान के दरमियान कोई नहीं जानता गैब क्या है, लेकिन यह गैब बताता है और जिसने इस पर यकीन कर लिया गोया कि उसने इनकार कर दिया कुरान का। तो कुरान का इनकार कर दिया तो वो कितना बड़ा मुजरिम हो गया कि नबी मुकर्रम ने फरमाया गोया कि उसने मेरी शरीयत का इनकार कर दिया, उसने मेरे दीन का नबी मुकर्रम ने फरमाया कि उसने मेरी नबुवत का इनकार कर दिया। मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी होने का इनकार कर दिया, क्योंकि नबी की इस बात का उसने इनकार कर दिया कि वो ज्योतिषी के पास गया, उसने या तो अपने हाथ दिखाया या ये एक बड़ा गुनाह है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इससे हम सबको महफूज रखे, आमीन या रब्बुल आलमीन। आयत नंबर 18 थी, और हमने जमीन फैला दी और उस पर पहाड़ डाल दिए यानी गाड़ दिए और उसमें हर चीज मुनासिब मकदार में उगाई। अल्लाह अकबर, यह भी बहुत बड़ा चैलेंज है
कि जमीन को गाड़, जमीन में पहाड़ों को गाड़ दिया लंगर की तरह, जो सूरह लुकमान में भी है और भी दूसरी जगह हम पिछले इसके पहले भी पढ़ चुके हैं कि जमीन के बैलेंस को बनाने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पहाड़ों को गाड़ दिया। लेकिन यहां पे इसके साथ एक दूसरी बात यहां बयान फरमाई, और हर चीज मुनासिब मिकदार में उगाई। कितना उगाना है आप देखिए, हम एक छोटा सा कोई फंक्शन करते हैं, किसी की शादी होती है, वलीमा होता है या किसी का कुछ होता है, हम 5,000 लोगों को बुलाते हैं, एक महीना पहले से उसका बजट तैयार होता है कि इतने लोग आएंगे। कई खाना बनाने वालों से हम पूछते हैं कि कितनी सब्जी लगेगी, कितना टमाटर, कितना फला लगेगा, और एक टाइम का खाना बनाते हैं। कभी खाना कम हो जाता है, कभी ज्यादा हो जाता है, हमारे पास वो मैनेजमेंट हो ही नहीं सकता। और ये पूरी दुनिया के अंदर करोड़ों लोग हैं, आज कितने बच्चे इस दुनिया में आएंगे और कितने इंसान खत्म होंगे, कितना टन दूध आज लगेगा और कितनी सब्जियां लगेगी, वो मुकर्रर, वो सही अंदाजा अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास है। और आप देखते हैं कि कभी भी ऐसा नहीं होता कि कोई चीज ज्यादा पैदा हो गई है और उसको फेंका जाए, और इस अंदाज में भी पैदा करता है अल्लाह रब्बुल इज्जत कि गरीब से गरीब भी उसको खरीद लेता है और अमीर आदमी भी उसको खरीद लेता है और उन सब्जियों को ले जा लेता है। और इस तरीके से वो पूरी दुनिया के अंदर जहां से भी पैदावार होती है, आसपास के इलाके के अंदर वो बढ़ जाती है, और कुछ भी चीज ऐसी नहीं होती जो खराब हो जाए। हाँ, ये बात अलग है कि कोई हड़ताल हो गई है या गाड़ी नहीं मिली है तो वो कोई चीज खराब हो जाए, वो एक अलग मैटर है। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पूरे मुनासिब अंदाज में कि कितनी सब्जी लगेगी, कितना टमाटर, कितनी गोभी, कितना फला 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 फला, उस हिसाब से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसको पैदा किया है कि कभी कम और ज्यादा नहीं होती। ये सारी चीजें हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत की मारफत कराती है। हमें चाहिए, जैसे अल्लाह ने ऊपर फरमाया कि नाजरीन, जो नजर रखने वाली आंखें हैं वो इसको पकड़ लेती है। और हमने जमीन फैला दी और उसमें पहाड़ डाल दिए यानी गाड़ दिए, और उसमें हर चीज मुनासिब मकदार में उगाई, मुनासिब मकदार में, न कम न ज्यादा। और हमने तुम्हारे लिए जमीन में माश के असबाब बनाए, यानी कमाने के असबाब बनाए, और उनके लिए भी जिनके राजिक तुम नहीं हो, मतलब उनके लिए भी खाने पीने का इंतजाम किया जिनके राजिक तुम नहीं। कई जानवर ऐसे हैं जिनका रिस्क हमारे पास नहीं, अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास है। चलिए, वक्त हुआ, अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जो कुछ भी हमने पढ़ा सीखा समझा उसमें हमें मजीद गौर फिक्र करने, अमल करने की तौफीक और रफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।